फ्रेंड्स, मैं हूँ भाग्यश्री। आपका माय किचन फूड में स्वागत है। आज हम चिकन जलफरेज़ी बनाने वाले हैं। जलफरेज़ी नॉर्मली वेज और नॉन वेज में बनाई जाती है। बांग्लादेशी और इंडियन क्यूजिन में बहुत ही पॉपुलर डिश है। जलफरेज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस होती है। झाल यानी स्पाइसी, ये थोड़ी सी स्पाइसी डिश होती है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी और बनाना बहुत ही इजी होता है। इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स यूज किया जाता है, वो है बेस ग्रेवी। बेस ग्रेवी जो सभी रेस्टोरेंट्स में बनाकर रखते हैं और अलग अलग डिशेस में डालकर इजीली और क्विकली यम्मी डिशेस बनाते हैं। तो आज हम ये बेस ग्रेवी कैसे बनाते हैं ये भी दिखाने वाली हूँ। आप इनको बनाकर 4-5 दिनों तक स्टोर करके यूज कर सकते हैं। तो चलो आज हम बेस ग्रेवी और टेस्टी जलफरेज़ी बनाते हैं। अभी तक आपने माय किचन फूड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और आने वाले नए नए इंटरेस्टिंग रेसिपीज देखने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें। सबसे पहले हम बेस ग्रेवी बनाते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे 2 बड़े प्याज को रफली कट किया है, टमाटर को भी रफली कट किया है, कटा हुआ आलू और गाजर, 4-5 लहसुन की कलियाँ, 2 इंच कटा हुआ अदरक, नमक, थोड़ा सा हरा धनिया, 4 हरी इलायची और 1 हरी मिर्च, तेल। मसालों में हमने यहाँ पे 1 चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर ली है, 1 चम्मच गरम मसाला पाउडर, 1 चम्मच पेपरिका यानी कि ड्राई शिमला मिर्च की पाउडर होती है, हल्दी, धना जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, एक पैन लेंगे। पैन में हम 4-5 चम्मच तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें हम प्याज डालेंगे। प्याज को हमें 3-4 मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। प्याज को हमने 4-5 मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लिया है। फिर इसमें हम टमाटर डालेंगे, लहसुन को कट करके डालेंगे और अदरक डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो भी ऑफिस जाती है लेडीज, उनके लिए तो बेस ग्रेवी बनाकर रखेंगे तो बहुत ही इजी होता है। फिर इसमें आलू और गाजर डालेंगे, हरी मिर्च को तोड़ के डालेंगे और हरी इलायची है उसको भी खोल के डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। आप यहाँ पर गोभी और शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। आधा कप पानी डालकर मिक्स कर लेंगे। हमें ये मीडियम फ्लेम पे रख के 20 से 25 मिनट तक अच्छे से इन सारी चीज़ों को हमें सॉफ्ट कर लेना है। बीच बीच में हम थोड़ा सा चेक करेंगे, पानी कम लगा तो पानी डालेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे। 15 मिनट बाद हम चेक करते हैं तो आलू अच्छे से सॉफ्ट होके रेडी है। आलू और गाजर अच्छे से सॉफ्ट हुए हैं तो फिर इसमें हम हरा धनिया डालेंगे और जो हमने सारे मसाले लिए हैं वो भी इसमें ऐड करेंगे और थोड़ा सा टेस्ट के लिए हम यहाँ पे नमक डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इन सारे मसालों को भी हमें थोड़ा सा ढक्कन रख के इनको भी 5 मिनट तक कुक कर लेंगे। अब हमारा बेस ग्रेवी के लिए सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से सॉफ्ट होके रेडी है। तो अब हम इनको थोड़ा सा ठंडा करके फिर हम इनको ग्राइंड करेंगे। फिर एक मिक्सर जार लेंगे, इसमें मसाला डालेंगे,
उबला हुआ पानी डालकर इसकी एक फाइन पेस्ट करेंगे। इस तरह से हमने पेस्ट बना ली है। आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट और सिल्की हमारी बेस ग्रेवी बनकर रेडी है। इसी तरह से रेस्टोरेंट में बेस ग्रेवी बना के रखते हैं, अलग अलग डिशेस में यूज़ करके यम्मी यम्मी डिशेस बनाते हैं। आप भी इसी तरह से बेस ग्रेवी बनाकर 4-5 दिनों तक स्टोर करके यूज़ कर सकते हैं। हमारी बेस ग्रेवी रेडी है। अब हम जलफरेज़ी बनाना शुरू करते हैं। जलफरेज़ी बनाने के लिए कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो देखते हैं। स्ट्रिप्स में कटा हुआ बोनलेस चिकन, एक टमाटर की प्यूरी बना ली है, हमने बनाई हुई बेस ग्रेवी और 2 चम्मच टोमेटो केचप, नमक, कटा हुआ हरा धनिया, कटे हुए टमाटर, क्रश किए हुए अदरक लहसुन, तेल, गरम मसाला पाउडर, धना जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और थोड़ी सी कसूरी मेथी। क्यूब साइज में कटा हुआ प्याज, एक हरी मिर्च, हरी, लाल और पीली शिमला मिर्च को भी क्यूब साइज में कट किया है। हमने यहाँ पे बोनलेस चिकन लिया है और उसको स्ट्रिप साइज में कट किया है। इसमें हाफ टी स्पून हल्दी डालेंगे, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, स्वादानुसार नमक डालेंगे और 2 चम्मच तेल डालेंगे और थोड़ी सी अदरक लहसुन की क्रश डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस तरह से मिक्स होने के बाद हम इसको आधे या 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख के मैरिनेट कर लेंगे। अब हम एक पैन लेंगे, हम पैन में थोड़ा सा तेल डालकर मैरिनेट किया हुआ चिकन डालेंगे और अच्छे से चिकन को कुक कर लेंगे। इस तरह से फैला देंगे और ऊपर से ढक्कन ढक के हम 4-5 मिनट तक चिकन को अच्छे से पकने देंगे। इस तरह से हमारा चिकन अभी अच्छे से कुक होके रेडी है। इस तरह से हमने चिकन को अच्छे से कुक कर लिया है। अब हम इसको एक बाउल में निकालेंगे और साइड में रखेंगे। फिर सेम पैन में हम तेल लेंगे, फिर इसमें अदरक लहसुन की क्रश है वो डालेंगे और अच्छे से 2-3 मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें प्याज के क्यूब्स डालेंगे और अच्छे से प्याज को थोड़ा सा सॉफ्ट करेंगे। सभी शिमला मिर्च डालेंगे और हरी मिर्च है स्लाइटली कट किए हुए वो भी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से 2-3 मिनट तक अच्छे से मिक्स करना है। स्लाइटली थोड़ा सा सॉफ्ट होने के बाद हम इसमें टोमेटो की प्यूरी है वो इसमें डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तेल छूटने तक अच्छे से हमें प्यूरी को फ्राई करते रहना है। टमाटर की प्यूरी अच्छे से भून गई है। इसमें हम गरम मसाला पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हल्दी,
हाफ टी स्पून धना जीरा पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। मसालों को अच्छे से भून लेना है। जलफरेजी में नॉर्मली मसाले ही अच्छे से भून कर लेना होता है, तभी ये अच्छी बनती है। और थोड़ा सा टोमेटो केचप है वो इसमें डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। 1 मिनट तक भून लिया है। हमने जो बेस ग्रेवी बनाई है वो इसमें डालेंगे। आप अपनी पसंद से आपको कितनी जलफरेजी बनानी है उस तरह से यहाँ पे बेस ग्रेवी ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पे बड़े 4 चम्मच ग्रेवी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तेल छूटने तक अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 2 मिनट तक अच्छे से भूनने के बाद इसमें से तेल छूटने लगा है, तो इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और कसूरी मेथी है उसको भी थोड़ा सा हाथ से मसल के डालेंगे। थोड़े से कटे हुए हरे धनिया के पत्ते डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। ये डिश थोड़ी सी स्पाइसी होती है, आप यहाँ पर मसाले अपनी पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर इसमें हमने बनाया हुआ भुना हुआ चिकन है वो इसमें डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसमें हमने कट किया हुआ टमाटर है तो इसमें डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उस तरह से आप बेस ग्रेवी भी डाल सकते हैं। इस तरह से मैंने थोड़ी सी ड्राई ही रखी है। ऑलमोस्ट हमारी जलफरेजी बनकर रेडी है। हम थोड़ा सा ढक के 2 मिनट तक उसको कुक करेंगे। 2 मिनट बाद हमारी जलफरेजी बनकर रेडी है। हम एक प्लेट में उसको निकालेंगे और गर्मा गर्म ही हम जलफरेजी को सर्व करेंगे। ऊपर से हरा धनिया भी डाल सकते हैं। हम देख सकते हैं हमारा चिकन भी बहुत ही यम्मी दिख रहा है। वाओ, सो यम्मी। हमारी जलफरेजी बनकर रेडी है। आप इनको रोटी, चपाती, नान और राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। रोटी और राइस के साथ जलफरेजी सर्व करते हैं। आप भी इसी तरीके से घर पर बेस ग्रेवी बनाइए और जलफरेजी भी बनाइए और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर करें। जलफरेजी कैसी बनती है मुझे बताइए। और आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट्स करें। हमारी जलफरेजी बनकर रेडी है। और थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड रियली अप्रिशिएट योर टाइम।